अस्सलाम वालेकुम दोस्तों उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और जहाँ भी होंगे अल्लाह पाक की रहमतों के साए में होंगे। दोस्तों आज 1 जून है और 1 जून के दिन ही माशाल्लाह बहुत तेज़ बारिश हो रही है। मंगला में तकरीबन 1 घंटा हो गया है बारिश शुरू हुए और बहुत तेज़ बारिश है। हालांकि गर्मी का महीना है, जून में वैसे भी बहुत शदीद गर्मी होती है, लेकिन उसके बावजूद अल्लाह पाक की रहमत बरस रही है। बहुत कुदरत और ठंडा मौसम है। तो अभी मैं आपको कॉलोनी का विज़िट कराता हूँ बारिश में। देखते हैं कि बारिश में कॉलोनी का माहौल कैसा होता है। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी। ये शॉर्ट सी वीडियो बनाने की कोशिश कर रहा हूँ बारिश में। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दें। तो चलिए और इस खूबसूरत वीडियो का आगाज़ करते हैं। तो मेरे साथ भाई मौजूद है। क्या नाम है आपका? इब्राहिम साहब, आप कहाँ से आए हैं? मुजफ्फराबाद में भी ऐसी बारिश होती है? और आजकल मौसम कैसा है वहाँ पे? ऐसे मौसम है और ठंड तो होगी। अच्छा, तो यहाँ पर आपको आज मुजफ्फराबाद की याद आ रही होगी? अच्छा, तो चलें दोस्तों आपको दिखाते हैं कि कैसे मंगला में बारिश के कैसे नज़ारे हैं और आपको ये सारी दिखाते हैं। बहुत तेज़ बारिश हो रही है, ऐसा लगता है जैसे बरसात शुरू हो गई हो। हालांकि जून का महीना है, बहुत शदीद गर्मी का मौसम होता है, उसके बावजूद ठंड महसूस हो रही है और बहुत प्यारा मौसम है। तो चलें आपको बारिश दिखाते हैं। बहुत तेज़ बारिश हो रही है, बहुत प्यारा मौसम बना हुआ है। तो आइए चलते हैं और बारिश एंजॉय करते हैं। तो आपसे एक रिक्वेस्ट भी है कि इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिया करें। वीडियो जब देखते हैं तो सब्सक्राइब भी चैनल को कर दिया करें ताकि मज़ीद भी आपको इस तरह की खूबसूरत वीडियोस देखने को मिलती रहें। तो ये रोड के ऊपर काफ़ी पानी खड़ा है, आप देख सकते हैं। बिल्कुल रोड तालाब का मंजर पेश कर रही हैं और बहुत ही तेज़ बारिश हो रही है। आएँ और बारिश को एंजॉय करते हैं।